नाम है अजय और दोस्तों आज मैं आपसे बात करूंगा आईफोन की कॉलिंग स्पीकर के बारे में। हम दोस्तों कॉल करते हैं तो यहाँ पे आपने देखा होगा आवाज़ बहुत हमें कान में कम आती है। तो दोस्तों यहाँ पे आवाज़ आखिर क्यों कम आती है, कैसे आती है, क्या रीज़न है, और यहाँ पे भी दोस्तों हमारी आवाज़ काफ़ी कम आती है। तो दोस्तों चलिए मैं आपको बताता हूँ और उसका सोल्यूशन बताता हूँ कि करना क्या है। अगर आप घर बैठे ये काम करना चाहते हो, उसको ठीक करना चाहते हो, तो मैं आपको उससे बताता हूँ। दोस्तों सबसे पहले तो हमारी ये दिक्कत आती है तो हमारी जो साउंड और यहाँ पे साउंड कम आता है, तो उसका कारण ये है कि जैसे हम कान पे बात करते हैं तो दोस्तों यहाँ से बाहर पसीना आता है तो कान में जाता है, और पानी आता है वो जाता है, या फिर धूल मिट्टी होती है वो चली जाती है। तो उसकी वजह से दोस्तों आवाज़ जो है कि काफ़ी कम हो जाती है। तो दोस्तों कभी आप बात करते हो तो उसमें आवाज़ कम आ जाए, आपको आवाज़ करनी पड़ती है या फिर स्पीकर पे बात करनी पड़ती है। दोस्तों इसका आप सोल्यूशन क्या है कि हम इसको ठीक कैसे करें और घर बैठे। दोस्तों आपको करना कुछ नहीं है ज़्यादा, इसमें सिंपल काम है। आवाज़ आपकी में ये कि 100 में से 85% दोस्तों ये प्रॉब्लम आपके घर बैठे ठीक हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो आपको करना क्या है दोस्तों, सबसे पहले आपको ये जो हमारी जाली है सबसे पहले करना आपको एक आलपिन लेनी है। कोई भी पिन हो दोस्तों, आलपिन हो, सुई हो, या ब्लेड हो, या कोई भी नोकीली चीज़ हो, आपको ले लेनी है। तो देखिए अभी आलपिन लेनी है। तो आलपिन दोस्तों क्या करना है, आपको यहाँ से उसको स्क्रैच करना है। ऐसे दोस्तों आपको स्क्रैच करना है, ठीक है, इस तरह से बिल्कुल साफ करना है हल्के हल्के हाथों से। दोस्तों यहाँ से आपको जाली जो है बिल्कुल क्लीन कर देनी है। जो ब्लैक आपको ब्लैक पट्टी दिख रही होगी, इस ब्लैक को आपको सिल्वर कर देना है। सिल्वर दिखेगा तभी जाके जाली आपकी साफ होगी। तो दोस्तों इस तरह से यहाँ से आपको इसे क्लीन कर देना है। तो इस ब्रश होती है, ब्रश से कर देना है, और आपको आलपिन चाहिए जिसको छीन सकते हो, तो यहीं से आपको इस तरह क्लीन करके आपको इसको कर सकते हो। तो दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ 100 में से 85% दोस्तों आपकी प्रॉब्लम ऐसे ही ठीक हो जाएगी, आवाज़ बिल्कुल बढ़ जाएगी, तो आपको कहीं जाना नहीं पड़ेगा। अगर दोस्तों अगर आपकी ये सब करने के बाद भी आवाज़ नहीं सही होती है तो इसके लिए दोस्तों आपको दुकान पे जाना पड़ेगा और वहाँ जाके आपको इसका स्पीकर जो होता है वो चेंज करवाना पड़ेगा। अगर आपसे यहाँ से नहीं होता है तो आप दुकान जाइए, वहाँ से स्पीकर चेंज करवा लीजिए। तो दोस्तों यही सोल्यूशन था। अगर आपको और दूसरी बात इसकी जो ये जो आवाज़ यहाँ से नहीं आती है तो उसका कारण दोस्तों ये है, तो ये ब्लेड से हल्के हल्की यहाँ से इस तरह से आपको इस पर मार देना है। यहाँ से आपको सोल्यूशन है दोस्तों, यहाँ से आपको इसको यहाँ से हल्की हल्की वो मार देनी है पिन, मतलब पिन अंदर डालनी नहीं है दोस्तों, हल्के हल्के बस स्क्रैच करनी है। स्क्रैच करने के बाद आपको यहाँ से इस पर ब्रश मार देनी है, हल्के हल्के यहाँ से ऐसे ब्रश मार देनी है, ठीक है। तो ब्रश मार दोगे दोस्तों तो काफ़ी आवाज़ जो है कि आपकी बढ़ जाएगी। दोस्तों काफ़ी ऐसी प्रॉब्लम होती है, हमने घर बैठे ही सब कुछ ठीक कर सकते हैं। इसकी ज़्यादा कोई वो नहीं है, दुकान पर जाओ आप इतना खर्चा करो, कोई फ़ायदा नहीं है। कि घर बैठे भी आप इसको ठीक कर सकते हो। अगर नहीं होती दोस्तों फिर आपको दुकान पर जाना पड़ेगा, वहाँ पर जाके आपको उसको चेंज करवाना पड़ेगा। ओके दोस्तों, कोई सा भी आईफोन दोस्तों आप इस तरह से इसकी प्रॉब्लम को, आवाज़ की जो प्रॉब्लम होती है उसको ठीक कर सकते हो। ओके, अगर अब दोस्तों आपको वीडियो में पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।